Chapter 6 The Curious Baby Elephant Video Part 2. What does a crocodile have for dinner? He asked one day. Shh, said all the animals. एक दिन जब बेबी एलिफेंट सबसे पूछा फिर उसके अलग अलग क्वेश्चन सबसे पूछ रहा था, तो एक दिन किसी से उसने पूछा कि क्रोकोडाइल क्या खाता है डिनर में, मीन्स रात के खाने में क्या खाता है। तो सब ने उसे श करके चुप करा दिया, जैसे आपकी मम्मी आपको चुप करा देती है वैसे ही सारे एनिमल ने उसे श करके चुप करा दिया। बट ही वुड नॉट स्टे क्वाइट, लेकिन वो चुप नहीं रहा। ही केप्ट ऑन आस्किंग एवरीबडी ही मेट, वो जिससे मिलता था सबसे पूछता था। जैसे आपको कोई क्वेश्चन का आंसर नहीं मिलता तो आप किसी ना किसी से पूछते रहते हो, वैसे वो बेबी एलिफेंट भी उसे उस आंसर नहीं मिला था तो वो पूछ रहा था। वन डे ही मेट द कुलू कुलू बर्ड, शी टोल्ड हिम वे ही कुड फाइंड एन आंसर। एक दिन कुलू कुलू बर्ड उससे मिली तो वो उससे पूछा तो उसने उसे बताया कि उसे कहाँ उसका आंसर मिलेगा। Go to the green grass लिम्पोपो रिवर। तो कुलू कुलू बर्ड ने बताया कि कहाँ जाओ, ग्रे, जहाँ ग्रे ग्रीन ग्रास हो, ग्रीसी, अंडरलाइन ग्रीसी, ग्रीसी मीन्स चिकना, चिकना लिम्पोपो रिवर का नाम है। तो वो वहाँ पर बोली कि तुम वहाँ पर जाओ। शी सेड यू विल फाइंड योर आंसर दे, तुम्हें वहाँ पे आंसर मिल जाएगा, जवाब मिल जाएगा। So off he went, carrying a load of bananas and sugarcane and melons. तो वो वहाँ से निकल पड़ा, क्या क्या लेकर? बनाना, शुगरकेन और मेलन्स। केला लिया उसने, गन्ना लिया और क्या लिया? खरबूजा। जो जो उसे खाने में पसंद था वो अपना सब रास्ते के लिए लेके चले। जैसे आप लोग 2 दिन के लिए 3 दिन के लिए ट्रैवल करते हो तो चिप्स, कोल्ड ड्रिंक और बिस्किट्स रखते हो, मम्मी कुछ खाने की चीज़ें रख लेती है ना टिफ़िन में, तो वैसे उसने भी अपना खाना पैक किया और चल पड़ा। ही वुड बी हंग्री ऑन द वे, यू सी, वो रास्ते में भूखा होगा इसलिए उसने वो सब लिया था और पता नहीं रास्ते में मिले या ना मिले। आफ्टर अ वीक ऑफ ट्रजिंग एंड बजिंग ही रीच वे ही हैड टू रीच। अंडरलाइन ट्रजिंग, ट्रजिंग मीन्स घसीट कर चलना। जैसे आप बहुत थक जाते हो तो पैर ऐसे घसीट के चलते हो ना, तो वैसे वो चल रहा था, थक गया था। हैव यू रिटेन, घसीट कर चलना। नाउ अंडरलाइन बजिंग, बजिंग मीन्स हिलना, मतलब इस जगह से दूसरी जगह जाना, मूव करना। तो वो थका हुआ था, पैर घसीट घसीट कर मूव कर रहा था, तो वो वैसे पहुंच गया, कहाँ पहुंच गया? उसे जहाँ पहुंचना था। At the edge of the river, he stepped on what he thought was a log of wood. Underline edge, edge means किनारा। तो अब रिवर के किनारे वो पहुंच गए, वो उस पर पैर रख दिया, किस पे? जिससे वो सोच रहा था कि वो लकड़ी का टुकड़ा है, मीन्स जो लकड़ी के जो टुकड़े टुकड़े करे जाते हैं ना जब काटे जाते तो लॉग, तो वो सोचा कि वो लॉग है तो उस पर पैर रख दिया। इट विंक्ड वन आई, उसने एक पलक झपकी, एक आँख झपकी। एक्सक्यूज़ मी, बट हैव यू सीन अ क्रोकोडाइल इन दीज पार्ट्स? अब जब उसने विंक किया तो पलक झपकाई तो एलिफेंट, बेबी एलिफेंट ने उनसे क्वेश्चन पूछला कि आपने यहाँ पे क्रोकोडाइल यहाँ आसपास देखा है? आज द एलिफेंट, बेबी एलिफेंट पोलाइटली, मीन्स एलिफेंट्स चाइल्ड पोलाइटली, तो एलिफेंट के बच्चे ने उसे पोलाइटली पूछा। अंडरलाइन पोलाइटली मीन्स नम्रता से। हाँ, द क्रीचर विंक्ड द अदर आई एंड हाफ लिफ्टेड हिज टेल आउट ऑफ द मड। क्रीचर मीन्स जंतु, जीव जंतु होता है, अंडरलाइन क्रीचर राइट, जंतु। तो उसने फिर दूसरी आँख विंकी मीन्स पलक झपकी और आधी पूँछ उठा ली। कहाँ से उठा ली? मड से, मिट्टी से, कीचड़ से। आई एम द क्रोकोडाइल,
ही सेड, उसने बोला मैं क्रोकोडाइल हूँ। द एलिफेंट चाइल्ड ग्रू एक्साइटेड, तो एलिफेंट का बच्चा था वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गया, अंडरलाइन एक्साइटेड एंड राइट उत्साहित। एंड नील डाउन, फिर वो घुटनों पर बैठ गया। कौन बैठ गया? एलिफेंट का बच्चा। आई हैव बीन लुकिंग फॉर यू ऑल दीज डेज ही सेड, उसने बोला कि मैं काफ़ी दिन से तुम्हें देख रहा हूँ, मतलब ढूंढ रहा हूँ। विल यू प्लीज़ टेल मी व्हाट यू हैव फॉर डिनर, उसने बोला कि क्या आप मुझे बताएंगे कि आप डिनर में क्या लेते हैं। स्प्लैट went the crocodile tail back into the oozy mud. स्प्लैट मीन्स उसने क्रोकोडाइल ने अपने वापस से पूंछ उस मड में ऐसे गिरा दी, तो स्प्लैश हुआ। जैसे होता नहीं है कि आप पानी में या कीचड़ में कुछ मारो तो कीचड़ उछलता है, वैसे छपाक से उसने अपनी पूंछ वहाँ पे गिरा दी। कहाँ गिरा दी? ओजी मड में। ओजी मड मीन्स कीचड़, गीला कीचड़। कम नियरर लिटिल वन, कम नियरर, आई विस्पर, उसने बोला कि मेरे पास आओ लिटिल वन, मतलब बच्चे तुम मेरे पास आओ, मैं तुम्हें धीरे से बताऊंगा। विस्पर मीन्स कि फुसफुसाना, तो वो धीरे से बताना चाह रहा था इसलिए पास बुला रहा था। सेट द क्रोकोडाइल, किसने? क्रोकोडाइल ने उसे अपने करीब बुलाया ये बोलकर कि मैं तुम्हें कान में चुपके से बताऊंगा। द एलिफेंट्स चाइल्ड पुट हिज head down close to the crocodile's musky tusky mouth and the crocodile caught him by his little nose. तो जब वो उसके करीब गया, ये तो उसका प्लान था कि उसको करीब बुलाकर उसको पकड़ लेना क्रोकोडाइल का, तो वो उसने फुसफुसाने का बहाने बुला के अपने पास उससे, जब वो अपना सर लेके गया कि सुनने के लिए कि क्रोकोडाइल क्या बोलता है। अंडरलाइन मस्की टस्की, मस्की टस्की मीन्स महक, जिससे कस्तूरी महक आती है वो, और टस्की मीन्स नुकीले दांत वाले, उसका फेस मतलब महकने और नुकीले दांत वाले मुंह के पास वो उससे अपना सर लेके गया बातें सुनने के लिए। एंड देन क्रोकोडाइल कॉट हिम बाय हिज लिटिल नोज, उससे क्रोकोडाइल ने कहाँ से उसको पकड़ा? उसकी नोज से, उसकी नोज अपने मुंह में भर ली थी। आई होप यू हैव अंडरस्टूड टिल हियर. Now we'll continue in the next video.